देख सकते हैं कितना बड़ा है टाइगर। देख सकते हैं बाय कर रहा है सबको। सबसे हैवी जानवर यही लोग है गाइस। कोई गाइस तो देख सकते हैं कौन हिरन है। चलिए बने रहे वीडियो में। ये हेलो गाइस, सबको झारखंडी जोहार और स्वागत है आप सबका आज का फिर से न्यू ब्लॉग वीडियो में। तो अभी जा रहे हैं गाइस और मांझी जा रहे हैं जो कि मुना पतरा, जो कि टाइगर, शेर, हाथी, हिरन देखने के लिए जा रहे हैं गाइस। और अभी हम लोग 2 जन जा रहे हैं, तो एक जन का वेट कर रहे हैं जो कि एक मेरा फ्रेंड है, तो उसी का वेट कर रहे हैं। फिर आएगा, फिर यहाँ से निकलेंगे। तो चलिए बने रहिए वीडियो में, कब तक आता है देखते हैं। हेलो गाइस, फाइनली पहुंच चुके हैं मुना पतरा और हम लोग एंट्री कर चुके हैं अंदर में और अभी जा रहे हैं टिकट लेने के लिए। तो चलिए बने रहिए वीडियो में, आज का वीडियो मज़ा आने वाला है, तो लास्ट तक वीडियो बने रहिए। और देख सकते हैं मेरा साथ में है मेरा फ्रेंड, शर्माएगी अभी कैमरा में। तो चलिए बने रहिए वीडियो में, टिकट लेते हैं और मिलते हैं। ये टिकट कटानी गई है, उसी को भेजें टिकट कटाने के लिए। तो चलिए बने रहिए वीडियो में, टिकट कटवा रही है। तो गाइस फाइनली टिकट ले चुके हैं, 2 टिकट देख सकते हैं। और अभी कुछ खाने वाला ले लेते हैं, उसके बाद अंदर की ओर जाते हैं। तो चलिए बने रहिए वीडियो में। ये देख सकते हैं हम लोग खाने वाला ख़रीदने के लिए आए हैं, बिस्कुट वगैरह है, देख सकते हैं चिप्स वगैरह है। क्या क्या ले रही है पता नहीं, देख सकते हैं। चिप्स कुरकुरे लो ना यार, पानी बोतल है वो। चलिए गाइस फाइनली हम लोग अंदर आ चुके हैं और खाने वाला भी खरीदनी है। क्या क्या खरीदे हैं? चिप्स है और क्या है वो? बिस्किट है और एक पानी बोतल। और अब क्या क्या है देखने के लिए मिलता है पता नहीं, आप लोग को दिखाएंगे, तो आप लोग वीडियो में बने रहिए। कहाँ छोटू? तो गाइस तो देख सकते हैं ये एमओ की क्या नाम है पता नहीं इतना, पर देख सकते हैं कितना बड़ा है, बहुत बड़ा है। आप लोग को पता है नाम तो कमेंट कर कीजिए फटाफट। हमको तो नाम अच्छा से नहीं पता है, पर क्या चीज़ है हमको पता, पहली बार देख रहे हैं। देख सकते हैं कैसा दिखता है, नींद आ रहा है, सो रहा है। और उधर भी 7 गो है, 7-8 गो देख सकते हैं। साला खतरनाक दिख रहा है। तभी एक चीज़ बताने वाले, बहुत खतरनाक चीज़, चरई है, बहुत खतरनाक दिख रहा है। आप लोग को दिखाते हैं सामने से, तो चलिए बने रहिए वीडियो में। तो देख सकते हैं कैसा दिख रहा है। आप लोग को पता है नाम तो आप लोग कमेंट करके बताइए। इसका चोंच बहुत खतरनाक दिख रहा है। तो गाइस हम तो यहाँ पहली बार आए हैं, फर्स्ट टाइम। और तुम यहाँ कितना बार आई है? नहीं आई है पर याद नहीं। अच्छा ही लग रहा है, फर्स्ट बार आए हैं। तो नहीं आए थे तो एक होता है ना कि वहाँ जाएंगे देखने शेर। हाँ तो रियल में टाइगर नहीं देखे हैं, शेर नहीं देखे हैं, हिरन भी नहीं देखे हैं। सोचे चलो घूम के आते हैं, देख भी लेंगे। तो आप लोग को दिखाने वाले हैं बगुला, देख सकते हैं कितना सारा है बैठा हुआ। बेचारा लोग को कैद करके रखा है। इन लोग को आज़ादी कब मिलेगा पता नहीं, आज़ादी मिलना चाहिए। हेलो गाइस, तो अभी आप लोग को दिखाने वाले हैं टाइगर, बाघ, और बहुत बड़ा है गाइस। तो आप लोग को चलिए दिखाते हैं, तो बने रहिए वीडियो में। बहुत खतरनाक दिख रहा है। आज रियल टाइगर देख रहे हैं, फ़ोटो में देखते थे पर आज रियल देख रहे हैं। चलिए दिखाते हैं आप लोग को। तो गाइस तो देख सकते हैं टाइगर कैसा दिख रहा है, बहुत खतरनाक दिख रहा है। देखिए टाइगर बहुत बड़ा है, देख लिए हैं। अब आप लोग को वाइट वाला टाइगर दिखाने वाले हैं, उस और बड़ा है, वाइट वाला बहुत बड़ा है।
अरे बाप रे बाप। बहुत खतरनाक। और शेर कहाँ है? देख सकते हैं कितना बड़ा है टाइगर। लगता है भूखा है, पूरा दांत चल रहा है। टाइगर देख लिए हैं, रियल का टाइगर। और अभी जा रहे हैं बूढ़ा शेर देखने के लिए। बूढ़ा शेर, चलिए बने रहिए वीडियो में, आप लोग को बूढ़ा शेर दिखाते हैं। तो गाइस तो देख सकते हैं स्टेचू हाथी का बना हुआ है। एक बड़ा हाथी है और एक छोटा हाथी है। और देख, और पब्लिक सब भी पूरा भीड़ भड़ाका है, देख सकते हैं। तो चलिए बने रहिए वीडियो में। तो गाइस तो ये रहा शेर, देख सकते हैं बैठा हुआ है। बूढ़ा शेर, बुढ़ा गया है पूरा। और ये है गाइस शेरनी, देख सकते हैं, ये भी बहुत बड़ा है। उधर शेर है उसका साइड में, उधर अलग अथी में, और इधर शेरनी है अलग पिंजरा में। बेचारा बेचारी लोग को जुदा कर दिया है। दोनों को साथ में रहने देना चाहिए। अन्याय हो रहा है, अन्याय। शेर भी देख लिए और शेरनी भी देख लिए। अब जा रहे हैं भालू देखने के लिए। और ठीक नहीं दिख रही है। हरी का है, लकड़बग्गे है अभी। तो उधर है लकड़ों। कहाँ? वो तो जा रहा है। अरे तो गाइस चलिए आप लोग को भालू दिखाते हैं। भालू, क्योंकि दो भालू है, बड़ा बड़ा है। चलिए आप लोग को दिखाते हैं, बने रहिए वीडियो में। देख सकते हैं गाइस भालू आप लोग को सामने से दिखा रहे हैं। देख सकते हैं कैसा दिखता है भालू, देख सकते हैं। रियल में देख रहे हैं पहली बार भालू। आई सकते हैं, इधर आओ ब्रो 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 ब्रो। चलो फोटो स्क्रीनशॉट मरा जाएगा। देख सकते हैं गाइस, सब लोगों को सामने से दिखा रहे हैं भालू। बहुत खतरनाक दिख रहा है। अरे यार, अरे साला। तो चलिए गाइस, भालू तो आप लोग को दिखा दिए। और देख सकते हैं कितना पब्लिक देख रहा है सबके भालू। चलिए ये अब हाथी देखने जाते हैं। लास्ट हाथी ही बचेगा। हिरन, ओ, हिरन और हाथी लास्ट बचेगा। तो चलिए बने रहिए वीडियो में। आप लोग को हाथी और हिरन दिखाएंगे। आप लोग को शेर दिखाए हैं, बाघ दिखाए हैं, जो जो था वो सब दिखाएं। चलिए बने रहिए वीडियो में। कैसा लग रहा है कि मुना पथरा? अच्छा लग रहा है। हाँ, पर बहुत चलना पड़ रहा है। बहुत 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 3 किलोमीटर चल गए होंगे लग रहा है ना, 3 किलोमीटर। तो गाइस तो आप लोग को दिखाने वाले हैं शाही। देख सकते हैं कितना सारा शाही है। ये लोग का देख सकते हैं काटा रहता है, बहुत खतरनाक काटा रहता है। सबसे हैवी जानवर यही लोग है गाइस, कोई उन लोग को छू भी नहीं सकता है। बहुत डेंजर है ये लोग का काटा रहता है। आप लोग वीडियो सब में तो देखते ही होंगे। अब आ गए हाथी का इलाका में, देख सकते हैं। अब हाथी आप लोग को दिखाने वाले हैं, तो चलिए बने रहिए वीडियो में गाइस। तो गाइस तो ये रहा 12 सिंघा हिरन। देख सकते हैं पूरा गुस्सा वाले लग रहा है, पूरा ऐसा मायूस बैठा हुआ है। धोखा दे दिया लग रहा है इसको भी का। बहुत सारा है और उधर में है, तो उधर उतना दूर में आप लोग को दिख रहा होगा शायद। और यहाँ बैठा हुआ है बेचारा अकेले। देख सकते हैं कैसा दिख रहा है, बहुत खतरनाक। सिंह इन लोग का बहुत खतरनाक है। तो चलिए बने रहिए वीडियो में। आप लोग को अब क्या बचा हुआ, हाथी एक बचा हुआ लास्ट। तो गाइस तो देख सकते हैं हाथी बाय, देख सकते हैं बाय कर रहा है सबको। और देख सकते हैं कितना सारा सब देखने आया है हाथी। देख सकते हैं कितना भीड़ भड़का है, देख सकते हैं सब स्कूलिया बच्चा सब है।
हाथी देखने के लिए आया, सब देख सकते हैं गाइस। रुको थोड़ा सा। तो गाइस फाइनली सब कुछ देख लिए हैं, लास्ट था हाथी। अब यहाँ से हम लोग घर की ओर निकलते हैं, तो चलिए बने रहिए वीडियो में। गाइस तो देख सकते हैं कौन हिरन है, ये है हिरन, देख सकते हैं। अरे साथे में जाएगा। गाइस नाम हमको पता नहीं, कमेंट करके बताइए। देख सकते हैं बहुत बड़ा बड़ा है। गधा, गधा ऐसा थोड़ी रहता है। गधा ऐसा थोड़ी ना रहता है। थोड़ी देखे, इसका नाम है। बहुत बड़ा बड़ा है, देख सकते हैं इधर। स्क्रीन शॉट इसी में मार लेंगे हम। गाइस तो देख सकते हैं कितना सारा है चीतल। हाँ चीतल देख सकते हैं, बहुत सारा चीतल है। भयानक दिख रहा है, झुक के भयानक दिख रहा है सब ना। तो देख सकते हैं ये है हिप्पो है। हिप्पो बहुत बड़ा है, देख सकते हैं कितना बड़ा है ये साला, देख सकते हैं। तो गाइस फाइनली अभी हम लोग यहाँ से निकल रहे हैं, और जो था मुना पतरा बोलते हैं, यहाँ आप लोग को सब कुछ दिखाएं। और अभी हम लोग घर की ओर निकलेंगे। तो चलिए, कैसा लगा आप लोग को वीडियो? अगर अच्छा लगा होगा तो चैनल सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो कुछ बोलना चाहती है? हाँ बहुत अच्छा लगा, तो आप लोग भी आइए कभी घूमने के लिए। शेयर और सब्सक्राइब करने को चैनल को सब्सक्राइब करो, चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कमेंट कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट करके बताइए। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले नेक्स्ट न्यू ब्लॉग वीडियो में गाइस। तो सबको बाय बाय, टेक केयर।